Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. In this video, we will discuss what to read in the Hindu and the Indian Express for today, that is 26th of November 2020. Aaj in do newspapers mein hame kya padhna hai, ye hum aapko batayenge. So, ye initiative Abhimanyu IAS ka humne isliye shuru kiya hai, so that you get to know which news you should read that are relevant for civil services exam. And with 21 years of experience at Abhimanyu's, we can definitely tell you what are the unnecessary news and what are the necessary news, because otherwise the aspirants waste a lot of time reading unnecessary news. So, aaj ke in do akhbaron mein aapko kaun si news padhni hai? Let us see. On the Hindu front page, heavy rain as cyclone Nivar approaches coast. तो ये न्यूज आपकी ज्योग्राफी के स्टैटिक पॉइंट ऑफ व्यू से यू हैव टू स्टडी अबाउट साइक्लोन्स राइट ट्रॉपिकल साइक्लोन्स टेम्परेट साइक्लोन्स सभी टाइप के साइक्लोन्स इट डजंट मीन कि आपको सिर्फ इसी टाइप के साइक्लोन के बारे में पढ़ना यू हैव टू रिवाइज द एंटायर साइक्लोन्स उसके बाद वेयर दे मूव फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट व्हाट इज लैंडफॉल व्हाट इज द आई ऑफ द साइक्लोन व्हाट आर द विंड पैटर्न्स तो पूरी क्लाइमेटोलॉजी में ज्योग्राफी का जो भी है वो आपको इसमें स्टडी करना है अलॉन्ग विद दैट डिजास्टर मैनेजमेंट एस्पेक्ट आल्सो डिजास्टर मैनेजमेंट दिस आल्सो यू हैव टू प्रिपेयर अलॉन्ग विद दिस साइक्लोन के टाइम पे मिटिगेशन स्ट्रेटजी प्रिवेंशन स्ट्रेटजी राइट हाउ टू अप्रोच इट उसमें केस स्टडीज ईच एंड एवरी एस्पेक्ट इज इंपॉर्टेंट with this particular disaster then why cyclones strike only the east coast of india like odisha puducherry tamil nadu andhra why do the cyclones strike that coast to climatology mein hi aapko uska answer milega the latitude of this particular place the wind direction where the cyclones move how do they carry water what is landfall all those aspects you have to study to ye news aapki us aspect se important hai aur aapko ye padhni hai Then, on page number 2, ये दो न्यूज हैं overcast sky raises minimum temperature and calm winds push Delhi's AQI to severe category. वैसे ये न्यूज ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है बट ज्योग्राफी में क्लाइमेटोलॉजी को रिवाइज करने के लिए इनको आपको पढ़ना है सो वाई इज मिनिमम टेम्परेचर सो लो इस टाइम पे दिल्ली में और नॉर्थ इंडिया में इतना लो टेम्परेचर नहीं होता व्हाई इज इट सो ट्राई टू फाइंड आउट द रीजन व्हाट इज ओवरकास्ट स्काई व्हाई द क्लाउड्स दे रेज द टेम्परेचर्स एट नाइट एंड दे रिड्यूस द टेम्परेचर ड्यूरिंग द डे सिमिलरली काम विंड्स पुश दिल्लीज एक्यूआई टू सिवियर कैटेगरी इसमें एनवायरमेंट इकोलॉजी भी आपका होगा क्लाइमेटोलॉजी से भी आपको इसको जोड़कर देखना है सो दीज न्यूज यू डोंट हैव टू नोट दम डाउन लेकिन जहां भी आप ज्योग्राफी में क्लाइमेटोलॉजी के नोट्स बना रहे हैं वहां यू कैन ऐड एन एग्जांपल ऑफ दिस जस्ट वन लाइन सो दैट योर अंडरस्टैंडिंग इंक्रीजेस सो यू हैव टू लिंक यू शुड लर्न हाउ टू लिंक योर स्टैटिक नॉलेज विद करंट अफेयर्स देन लेट अस मूव ऑन टू द एडिटोरियल पेज On the editorial page, ये जो article है moment of reckoning, organizational elections are opportunity for the Congress to reassess its leadership. It is a political article, but you, especially if you have that kind of aptitude that you want to keep in touch with political news, वैसे आपको political news avoid करनी है, but you can read this particular editorial. वो सिर्फ इसलिए कि आपको ये नहीं सोचना that this is about the Congress party. You should think of it as suggestions to improve the organizational structure of any political party to isko aap in general bhi adopt kar sakte hain what can the political parties do to become more democratic what can the political parties what is the role of political parties in a democracy and how they can reinvigorate themselves mains ke point of view se ye article aap pad sakte hain isme kuch suggestions hain jinhe aap note kar sakte hain then ye ek article hai jobs exports and the trade pacts link isme thoda critical article hai ye written by mr p chidambaram एंड प्रवीण चक्रवर्ती सो मिस्टर पी चिदम्बरम ने लिखा है कांग्रेस के हैं सो ही हैज क्रिटिसाइज द गवर्नमेंट पॉलिसीज द करंट गवर्नमेंट पॉलिसीज दैट वाई दे आर नॉट इंकिंग ट्रेड पैक्ट्स जिससे कि जॉब जनरेशन होगी
सो ही इज एक्चुअली क्रिटिसाइजिंग द गवर्नमेंट डिसीजन. तो इकोनॉमी में इससे कुछ पॉइंट आप नोट कर सकते हैं. तो ये दोनों आर्टिकल्स आपको पढ़ने हैं. देन रिफाइनिंग ट्रेड यूनियन स्ट्रेटजीज, यू कैन स्किप दिस वन, यू डू नॉट नीड टू रीड इट, एंड यू डू नॉट नीड टू रीड दिस ऑल्सो. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट पेज, वी डोंट नीड नो एडटेक कंट्रोल. एजुकेशन टेक्नोलॉजी में लॉकडाउन के बाद से जिस तरह से एकदम से बूम आया है, द स्टूडेंट्स आर एक्सपेक्टेड टू लर्न वेरी कॉम्प्लिकेटेड एस्पेक्ट्स ऑफ कंप्यूटर साइंस, लेकिन उन्हें वो नॉलेज रियल वर्ल्ड नीड्स के साथ मैच होगी या नहीं, ये नहीं सिखाया जा रहा. तो एजुकेशनल रिफॉर्म्स में किस तरह से जो स्टूडेंट्स हैं उनको जो करिकुलम में सिखाया जा रहा है, हाउ इट कैन बी रेलिवेंट इन द रियल वर्ल्ड, इसके ऊपर ये एक आर्टिकल है विच यू कैन रीड. इसको आप पढ़ सकते हैं. बाकी के आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट नहीं है. देन ऑन पेज नंबर 8, जल्लीकट्टू इज इंडियाज एंट्री फॉर ऑस्कर अवार्ड्स. ऑस्कर अवार्ड्स के लिए फॉरेन लैंग्वेज फिल्म कैटेगरी में इंडिया हर साल एक मूवी को नॉमिनेट करता है, भेजता है. इस साल जल्लीकट्टू जो है एक मलयालम मूवी है, इसे इंडिया ने नॉमिनेट किया है और 26 फिल्म्स में से इसे शॉर्टलिस्ट किया गया है. बेसिकली ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाती है, एक तो ये इट्स अ टिडबिट फॉर यू, इट्स अ वन वर्ड ऑब्जेक्टिव आंसर दैट विच इज द मूवी, बट फॉर सिविल सर्विसेज एस्पेक्ट. जल्लीकट्टू, व्हाट इज जल्लीकट्टू? एक इट्स अ बुल टेमिंग स्पोर्ट, ओके, इन साउथ इंडिया, स्पेशली इन द स्टेट ऑफ केरला एंड तमिलनाडु. तो वहां पर ये जो एक स्पोर्ट है, बुल टेमिंग स्पोर्ट है, ये खेली जाती है. और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट्स भी हुए थे बिकॉज इट लेड टू डेथ ऑफ मैनी स्पेक्टेटर्स एंड मैनी प्लेयर्स. सो दैट लीड्स अस टू द इंडियन पॉलिटी दैट कैन सच स्पोर्ट्स बी अलाउड, व्हाट इज द फ्रीडम टू विच सच स्पोर्ट्स कैन बी अलाउड, इज एनी स्पोर्ट दैट इज अ थ्रेट टू ह्यूमन लाइफ शुड बी अलाउड और नॉट, एंड इफ इट इज सो कि आपने ऐसी कोई स्पोर्ट अलाउ नहीं करनी, देन देर आर मैनी अदर एडवेंचर स्पोर्ट्स विच शुड बी बैंड, लाइक the mountaineering, like mountain climbing or river rafting or like the stunts on cars, bikes, F1 racing, all of those have some level of threat to life. Then can Jallikattu be banned only on that ground? Secondly, cruelty to animals, ki animals ke sath cruelty nahi ki ja sakti. So up to what extent can that be done? Aur isme Supreme Court ne jo bhi decisions diye hain, so us context mein aapko ye news dekhni hai aur you have to learn about Jallikattu. Then move to the international page. So on the international page, Hong Kong leader vows to restore political order. Almost no opposition presence is Lam, as Lam addresses legislature. So, चाइना हांगकांग का क्या सिस्टम है वो आपको पता होना चाहिए. पिछले 1-1.5 साल से हांगकांग में बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट चल रहे हैं बिकॉज चाइना हैड पास्ड अ लॉ टू ट्राई द सिटीजन्स ऑफ हांगकांग इन मेनलैंड चाइना, और एक लीज एग्रीमेंट के तहत 1997 में चाइना को हांगकांग दिया गया था और 2047 तक चाइना के अंडर हांगकांग जो है वो एक अलग सिस्टम की तरह रहेगा. वन कंट्री टू सिस्टम्स एक टर्म यूज की जाती है, called one country two systems. यानी कि हांगकांग जो है ये चाइना का ही पार्ट है, बट ये दोनों दो अलग अलग सिस्टम्स हैं. तो चाइना जो है इट इज नोन एज अ डिक्टेटरशिप, इट इज अ कम्युनिस्ट डिक्टेटरशिप, इट डज नॉट हैव डेमोक्रेसी, वहां पर एक ही पॉलिटिकल पार्टी है, सो वहां पर सिविल लिबर्टीज काफी ज्यादा कर्ब्ड हैं. On the other hand, Hong Kong is a free state. तो वहां पर काफी हद तक डेमोक्रेसी है, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैं, पोलिटिकल कॉम्पिटिशन है, बट चाइना ऑलवेज ट्राइज टू पुट कर्ब्स एंड पुट कंट्रोल ओवर हांगकांग इवन बिफोर 2047, जिसको हांगकांग के सिटीजन्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं. और अभी वहां की जो चीफ हैं, शी इज कैरी लैम एंड शी इज प्रो चाइना, दैट्स वाई अंडर हर वॉच ऑल दिस प्रोटेस्ट आर हैपनिंग. तो ये एक आर्टिकल आपको पढ़ना है और हांगकांग चाइना रिलेशंस की थोड़ी सी हिस्ट्री वो आपको उसके बारे में भी पढ़ना है. ओके, सो दिस न्यूज इज इंपॉर्टेंट फॉर यू.
on the business page, government allots 2000 crore for infrastructure funding. ये न्यूज आपको पढ़नी है, इंपॉर्टेंट है. इस साल के बजट में यूनियन गवर्नमेंट ने नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन अनाउंस की थी, एनआईपी, विद अ फंडिंग विद अ टोटल कॉस्ट आउटले ऑफ 102 लाख करोड़. 102 लाख करोड़ का अगले 5 सालों में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने का टारगेट रखा था यूनियन गवर्नमेंट ने अंडर नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन, जिसमें कि जो फंडिंग होगी वो सेंटर, स्टेट्स और प्राइवेट सेक्टर, इन तीनों में शेयर होगी इन द रेशियो ऑफ 39-39-22. सो 39% विल बी बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट, 39% बाय द स्टेट गवर्नमेंट एंड 22% बाय द प्राइवेट सेक्टर. तो उसी कॉन्टेक्स्ट में अब यूनियन कैबिनेट ने 6,000 करोड़ की इक्विटी इन्फ्यूजन अप्रूव की है नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट फंड में. इन विच फंड? नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट फंड. तो ये धीरे धीरे स्टिमुलस अनाउंस कर रही है गवर्नमेंट ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट हो और उससे जो कोर सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी है वो मूवमेंट में आए. विच आर द कोर सेक्टर्स? देर आर 8 सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी विच आर नोन एज द कोर सेक्टर्स. व्हाट आर दोस सेक्टर्स? नंबर 1, कोल. नंबर 2, क्रूड ऑयल. नंबर 3, नेचुरल गैस. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, शुड बी ऑन योर टिप्स. नंबर 4, रिफाइनरी. नंबर 5, सीमेंट. नंबर 6, स्टील. नंबर 7, फर्टिलाइजर. एंड नंबर 8, इलेक्ट्रिसिटी. सो दीज आर द 8 core sectors ऑफ इंडियन इकोनॉमी. तो इंफ्रास्ट्रक्चर जब भी क्रिएट होता है ऑल दीज 8 sectors गेट बूस्टेड, वेदर इट इज मैन्युफैक्चरिंग और इट इज द क्रिएशन ऑफ फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर लाइक रोड्स, रेलवेज, एयरपोर्ट्स, देन कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर लाइक टेलीकम्युनिकेशन, इंटरनेट, ऑल दीज थिंग्स. तो जब भी ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट होता है मोस्ट ऑफ दीज सेक्टर्स दे थ्राइव. And that is why the government is trying to fund in more money to create infrastructure so that overall Indian economy ko usse boost mile. The Indian economy perspective se ye news aapki important ho jati hai. Next important news, cabinet okays merger of LVB with DBS Bank India. Lakshmi Vilas Bank, jisme ki kuch irregularities pai gayi thi kuch der pehle, RBI ne us pe moratorium laga diya tha that the depositors cannot withdraw money beyond a certain point. तो अब उसको DBS बैंक के साथ मर्ज कर दिया गया है. वेरी क्विकली द आरबीआई इज टेकिंग डिसीजंस एंड इट इज बीइंग प्रेज्ड बाय द एक्सपर्ट्स ऑल ओवर. तो ये न्यूज इंपॉर्टेंट है उसी चेन में जिसमें हम पिछले कुछ वीडियोस में डिस्कस करते आ रहे हैं. सो नाउ इट हैज बीन मर्ज्ड. व्हाट इज द क्राइटेरिया फॉर मर्जर? व्हिच इज द अथॉरिटी दैट अप्रूव्स द मर्जर? व्हाट आर द टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ दैट मर्जर? और मर्ज होने के बाद उनके शेयर्स और जो स्टेक होल्डर्स हैं उनमें क्या जो है वो चेंजेस आएंगे? वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू फ्रॉम इंडियन इकोनॉमी बैंकिंग पॉइंट ऑफ व्यू. तो ये न्यूज आपको उसी सीक्वेंस में करनी है. इट इज नॉट अ स्टैंड अलोन न्यूज, ये उसी न्यूज की सीक्वेंस में आपकी चलेगी. देन मूविंग ऑन टू आवर नेक्स्ट न्यूज पेपर, द इंडियन एक्सप्रेस. इंडियन एक्सप्रेस में वी विल डायरेक्टली जंप टू द, बिकॉज मोस्ट ऑफ दीज आर रीजनल न्यूज, वी विल डायरेक्टली जंप टू द एक्सप्लेन्ड पेज. लंग फाइब्रोसिस COVID-19's लास्टिंग सिग्नेचर ऑन पेज नंबर 14. ये एक्सप्लेन्ड एक पीस है, यू हैव टू स्टडी दिस. लंग फाइब्रोसिस COVID-19's लास्टिंग सिग्नेचर. तो COVID-19 में हमारा जो रिकवरी रेट है इट इज वेरी गुड, काफी अच्छा इंडिया का रिकवरी रेट है. आउट ऑफ अ टोटल ऑफ 92 लाख केसेज टिल नाउ, उसमें से मोर देन 86 लाख केसेज हैव ऑलरेडी रिकवर्ड. लेकिन जो लोग रिकवर हो भी चुके हैं उनमें भी लंग फाइब्रोसिस जो है वो काफ़ी हद तक देखा जा रहा है. ओके, सो इसमें क्या होता है, सिवियर स्कारिंग ऑफ लंग्स इन परहैप्स 5-10% ऑफ द पेशेंट्स. और उसकी नंबर, उसकी वजह से ये जो एक नई तरह का पोस्ट रिकवरी जो डिजीज है, नाउ दिस हैज स्टार्टेड टू क्रिएट प्रॉब्लम्स फॉर द हेल्थ केयर एक्सपर्ट्स. तो ये आपको पढ़ना है फ्रॉम साइंस एंड टेक बायोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू. देन ये जो एक
एक्सप्लेन्ड पीस है मुस्लिम मिनिस्टर्स नंबर्स लाइक फार बिहाइंड शेयर इन पॉपुलेशन. इसको आप सोसाइटी में या पॉलिटी में कोई भी आंसर अटेम्प्ट करते हुए इसमें से कुछ फॉडर पॉइंट्स उठा सकते हैं. सम टू और थ्री इंपॉर्टेंट डेटा लाइक पूरे इंडिया में टोटल मिनिस्टर्स में मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन कितनी है, ताकि कभी भी आपको माइनॉरिटीज़ पे या मुस्लिम्स की कंडीशन पे कोई क्वेश्चन आए यू कैन कोट सम डेटा. तो यहाँ से कुछ थोड़ा सा डेटा आप वहाँ पर कोट कर सकते हैं दैट द रिप्रेजेंटेशन ऑफ मुस्लिम्स इज लेस और मोर जो भी उसमें होगा. सो दिस इसमें से आपको सिर्फ उतना डेटा निकालना है, रेस्ट ऑफ इट यू कैन स्किप. देन वी गो टू द एडिटोरियल पेज. द लॉ ऑफ अनफ्रीडम एक ये जो आर्टिकल है एंड सेकेंड रोल इट बैक ये जो एडिटोरियल है, ये दोनों जो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने एक ऑर्डिनेंस इशू की है अगेंस्ट द कन्वर्जन रिलीजियस कन्वर्जन ऑन द बेसिस ऑफ मैरिज उसको रोकने के लिए, तो उसके लिए ये क्रिटिकल पीसेज हैं बोथ ऑफ दीज. तो वही न्यूज़ जो हमारी बहुत दिन से चली आ रही है, यू शुड एड सम इम्पॉर्टेंट फॉडो पॉइंट्स फ्रॉम दीज टू आर्टिकल्स देयर ओनली. ये दोनों आर्टिकल से आप वहीं पर उसको ऐड करेंगे. Then a strike for the constitution by D. Raja, इसको भी आप पढ़ सकते हैं. आज 26th of November है जिस दिन constitution of India implement हुआ था. So the constitution of India was adopted and enacted on this date because in the preamble of the constitution the date that is mentioned is 26th of November 1949. तो उस दिन जो कॉन्स्टिट्यूशन था वो अडॉप्ट हुआ था और इनैक्ट हुआ था, लेकिन उसको दो महीने के लिए डिलिबरेटली डिले किया गया अप अंटिल 26th ऑफ जनवरी 1950 सो दैट वी कैन ऑनर द कमिटमेंट मेड बाय आवर फ्रीडम फाइटर्स 20 इयर्स बैक ऑन 26th ऑफ जनवरी 1930. रावी नदी के किनारे लाहौर सेशन के बाद कांग्रेस ने ये प्लेज ली थी कि हम एक महीने बाद 26 जनवरी को इंडिपेंडेंस डे मनाएंगे. वो पॉसिबल नहीं हो पाया बट टू ऑनर दैट कमिटमेंट The Republic Day is celebrated on 26th of January. इसलिए 26th of November को हमने Constitution Day के तौर पर मनाना शुरू कर दिया. तो ये आर्टिकल आप पढ़ सकते हैं, पॉलिटी में कुछ इसमें से फॉर्डर पॉइंट मिल सकता है आपको. एंड लास्टली दिस पर्टिकुलर आर्टिकल न्यू ओल्ड अमेरिका. तो इसमें इंडो यूएस रिलेशंस में डोनाल्ड ट्रंप जो कि आउटगोइंग यूएस प्रेसिडेंट है उनकी कुछ पॉलिसीज के बारे में बताया गया है दैट देर आर सर्टन डिसीजंस दैट मिस्टर ट्रंप टुक विच आर एक्चुअली going to have a lasting impact on America, whether it is the Middle East peace treaty, whether it is the withdrawal from various treaties like Iran nuclear deal and all that. So, is article mein yehi discuss kiya gaya hai that how Mr. Biden can leave a lasting impression without disturbing Mr. Trump's legacy or by improving upon it, because there are certain global rules that Mr. Trump violated and how Mr. Biden can restore that. तो ये इंडो यूएस रिलेशंस में कुछ पॉइंट इसमें से आप ऐड कर सकते हैं. दिस इज ऑल दैट यू हैव टू रीड फ्रॉम दीज न्यूज़पेपर्स टुडे. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब एंड यू कैन कमेंट ऑल्सो एंड थैंक यू. हैव अ नाइस डे.